क्या आपको पता है दोस्तों, दुनिया में आज तक का सबसे बड़ा सांप का फॉसिल अभी 5-6 दिन पहले इंडिया में गुजरात की एक गुफा में मिला। इसकी लंबाई जानकर आपके वाकई में होश उड़ जाएंगे। इस सांप को नाम दिया गया वासुकी इंडिकस, जो कि लगभग 4 करोड़ 70 लाख साल पहले इस दुनिया पर रहता था और अपने शिकार का दम घोंट कर मारना इसे बहुत पसंद था। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि ये इंसान का दम नहीं घोंटता बल्कि जिंदा ही खा जाता है। इससे पहले सबसे लंबा सांप टाइटेनोबोआ माना जाता था, जो कि ऑलमोस्ट 47 फीट लंबा था, लेकिन वासुकी इंडिकस की लंबाई 50 फीट तक मानी जा रही है। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और चैनल को फॉलो करें।